Hey guys, this is Karthik Malve and welcome back to the channel, Catty's channel. So this video is going to be very interesting guys, because in this video I'm going to ask Sumit Bhai, Basan Bhai and Malika Di some very interesting questions which are related to our day-to-day life. I hope you all will be interested in that too. So don't forget to subscribe the channel, do like it, do share it, and I'm going to upload these videos individually, first Sumit Bhai, then Basan Bhai and then Malika Di. So just stay tuned and keep watching and keep supporting. Love you all guys. Hello guys, so this is Sumit Mudgalkar, who doesn't need any introduction. I need an introduction. You give a proper introduction please. Okay, so this is Sumit Mudgalkar. Yeah. My bestie. Yeah. And thank you so much for coming to my channel again. Thanks bro. Thanks. Okay, so we have some questions for you. Which are related to our day-to-day life, and I hope that you all will be interested to win these questions. So let's see how you answer to these questions. Okay, my first question is, what makes you happy? क्या करेगा जाने के? Life. क्या करेगा? What makes me happy? What makes you happy? Yes. Awesome. I think so, anything that's positive makes me happy. It's not related to any one thing. For example, agar main amras mujhe happy karta hai, na hamesha amras khaunga to happy nahi karega. So it's always related to something new, something positive, something good. But ek cheez mujhe thodi help karti hai aur definitely wo mujhe happy rakhti hai longer time tak, is being on the right path and doing something right. To fir bhi kuch flaws reh jate hain piche, hai na, wo रहते हैं, फिर भी जो कि जितना अच्छा कर सकते हो करो और अच्छे इंसान बनो, तो इट हेल्प्स मेक यू फील हैप्पी, इट हेल्प्स यू. वेरी नाइस, दैट्स राइट, दैट्स राइट, दैट्स राइट. वैसे मुझे आमरस भी अच्छा लगता है, दैट मेक्स मी हैप्पी. कैन यू डू समथिंग अबाउट? ओह यस, आई विल गिव यू. यू विल गिव मी आमरस? होल पेटी ऑफ आम. मजा आया. हम दोनों अपने अपने हाथ को पकड़ ले रहे हैं तुमसे. ओके, सेकंड क्वेश्चन, वेरी नाइस क्वेश्चन. योर डेफिनेशन ऑफ ट्रू लव? आई थिंक सो इन टुडेज एज, मेकिंग समवन ग्रो, राइट, लेटिंग समवन रीच द हाईएस्ट पीक एंड पुशिंग देम टुवर्ड्स इट एंड स्टेइंग बाय देयर साइड इज समथिंग दैट्स लव. And this I've learned अपने ही माँबाप को देख के. See guys, so दूर रह के बहुत सही चीज है कि love is not only about boyfriend and girlfriend, love is love. Love is love. तो चिकु भी बोलती है, मैं बोलती हूँ वाव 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 वाव, तो मैं समझ जाता हूँ कि उसको पॉटी करने जाना है. So in short, love is love. Love is. Yeah. Okay. So to whom? Love is Amrits. Love. Amrits. I think sare questions abhi Amrits se related ho gaye. Okay. So to whom you're most closest in your family and why? And do you ask for any advices from your family members and how often? I think so. Mom and dad definitely. Ab usme dad ke sath bhi connection aisa hai ki he understands ki ye 24 saal ka ho gaya hai and he understands the changes that he is seeing in me. तो समझते हैं काफ़ी सारी चीज़ें. उनका बिहेवियर हमेशा ऐसा रहा है ना कि वो मेरे को फ्रीडम देते और समझने की कोशिश करते मुझे. तो इतना इतने एल्डर होने के बाद भी अगर वो मुझे समझने की कोशिश करते हैं, तो मैंने एक टाइम पर सोचा कि मैं भी समझने की कोशिश करता हूँ कि एग्जैक्टली क्या है क्या नहीं. एंड आई थिंक सो कि मेरे पापा में जो क्वालिटीज़ है ना, वो अगर मैं अपने अंदर ला पाया ना, तो मैं आज से 10 गुना ज्यादा अच्छा इंसान बन सकता. वेरी नाइस पॉइंट फॉर यंगस्टर्स. एक्चुअली एक्चुअली है क्या है कि हम सोचते हैं हमेशा कि मॉम डैड ऑर्थोडॉक्स हैं, पुराने जमाने के, बट उनमें क्या चीजें हैं जो सीखने लायक है. अगर वो हम समझ गए ना, तो वी रिस्पेक्ट आवर फैमिली मच मोर, वी लर्न फ्रॉम देम मच मोर, राइट. क्योंकि हमें हमेशा लगता है अरे पुराने जमाने के, है ना, लगता है हमेशा, बट कुछ होता है बहुत स्पेशल सीखना होता है. So basically, you are more closer to your father. Yeah, basically. Yeah. And you often ask him for advices. Yeah, I do. Oh wow. Okay, so this is my most favorite question.
pranks and craziest thing you have done till now? Pranks? Yes. Pranks तो इतने किए नहीं है लाइफ में मेरे कभी इतने ज़्यादा तेरे ऊपर किया था एक बार बस वो भी मेरी आइडिया नहीं थी वो तुम्हारे दीदी की आइडिया मलिका की आइडिया मिस मलिका मिस मलिका ने हमसे कहा कि अभी कार्तिक को डराते हैं मजे करते हैं क्योंकि उसको लगा कि इसको डरा हुआ देख के उसको बहुत मजा आएगा और हमें वो आइडिया अच्छी लगी तो एंड इट वर्क्ड एज इन लाइक स्विफ्टली यार बहुत मजा है बहुत मजा है तो जिस हिसाब से डर रहा था तो ये है एक्चुअली इतना मासूम और नाना एज ऑफ नाउ तो इसमें तारीफ समझू या बेइज्जती नहीं रियलिटी समझ अभी कभी मासूम है आगे पता नहीं बट मजा है तुझे कैसा लगा अरे बहुत अच्छा था फिर उसके बाद भी तूने एक प्रैंक किया था मलिका के ऊपर वो मस्त था उसके लिए थैंक यू तो मलिका को बताना मस्त बट मैं अमेजोन से मंगवा रहा हूँ नकली मकड़ा सुना आप भी मलिका को बताइए मत हम मलिका के ऊपर एक नकली मकड़ा छोड़ने वाले और यूट्यूब पे नहीं डालेंगे क्योंकि मलिका इतनी भड़क जाएगी कि मोनेटाइज डीमोनेटाइज हो जाएगा डिस्क्लेमर मलिका इधर ही बाजू ओके So basically this is one serious question. So what's the most important thing world needs right now? Vaccine. Rapid answer. Definitely vaccine, but मतलब ये situation इतनी खराब है उस चीज़ की वजह से ये पहला आ रहा है yeah. But अगर मैं philosophical level पे कुछ सोचूँ तो मुझे लगता है कि जैसे गेम्स में होता है एक पावर अप मिलती है एक एक्स्ट्रा पावर मिलती है एक ऐसा अटैक करना है ऐसा अटैक करना है डेजा वु जैसा लग रहा है तो एक अटैक होता है एक नया नया जैसे असैसिन्स क्रीड में नए नए अटैक्स आते हैं या वैसा एक हर एक में यही सारे इंसान यही सारा पूरी दुनिया इससे थोड़ा 10 गुना ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो जाए तो बहुत अच्छा लगेगा हर एक इंसान इतना अंडरस्टैंडिंग फील करेगा एक दूसरे के लिए कई बार हम जब अंडरस्टैंड करते हैं किसी को तो ऐसा लगता है कि हम ही बिसर हैं उसी चक्कर में तो अंडरस्टैंड सभी करें एक दूसरे को तो बहुत पीसफुल मुझे लगता है हर एक इंसान बहुत ब्यूटीफुल लाइफ जी सकता है बट शायद वैसा नहीं होगा कभी क्योंकि वो अंडरस्टैंडिंग इट कम्स विद अ प्राइस आई गेस बाय एनालाइजिंग लाइफ एंड एवरीथिंग सो आई थिंक सो इट कम्स दैट वे सो बट ऐसा मिल जाए चलो तो अच्छा फ्री में सबको अंडरस्टैंडिंग थोड़ी जल्दी बैकअप हो जाए फिर देजा हो रहा ओके नेक्स्ट क्वेश्चन ओके सो व्हाट इज द मोस्ट एंबैरसिंग मोमेंट ऑफ योर लाइफ लिखा क्या है या ना दिस मोस्ट एंबैरसिंग मोमेंट ऑफ माय लाइफ इट वाज अशोकास ओह वाओ अशोकास मोमेंट आई वाज इन अशोका आई वाज प्लेइंग सुशीम And we were into like completely intense scene and me and Siddharth were in front of each other. I still remember. And he attacks me with the sword. Yeah. And I was like, I have to play like a very injured person after that. So you prepare yourself mentally after that. So, mujhe lagi aur like khach mujhe lagi aur meri wig giri. So, एज एन एक्टर जब भी तू किसी इमोशन में घुस जाता है और सब टूट जाते हैं क्यों बाकी लोग इतना थोड़ी ना फील करते हैं तो सब लोग मिल के हंस रहे हैं अब मैं उस पेन के थॉट प्रोसेस से बाहर आया मेंटली सब हंस रहे हैं फिर मेरे को भी हंसी आ गई मैं भी खुद के ऊपर हंस रहा था मजा हंसना चाहिए खुद के ऊपर हंसते रहो इतने ओके जोक्स अपार्ट Again, a serious question. Best and worst thing about social media and phone. And yeah, for your kind information, this is our last question. This is a very good question. Yes. Best thing I feel, you can connect with anyone that you like. You can learn anything that you like. You can do anything with the help of social media
and other internet sites that are available, you can learn anything, like literally anything, right? Kuch bhi seekh sakte ho. That's the best part. Worst part is, there are a lot of things out there jo aapko na trap kar lete hain. Trap. जहाँ आप कुछ सीखते भी नहीं हो, कुछ प्रोडक्टिव भी नहीं करते, एंड यू जस्ट वेस्ट योर टाइम. मैं भी करता हूँ, सब करता हूँ, गेम खेलता हूँ मैं बहुत ही सोशल मीडिया पे. वो रील्स एक ऐसा चीज है, आप अगर घुस गए, नई चीज आई टिकटॉक के बाद. मैंने शुरुआत में नोटिस किया, जब आप खोल के बैठ जाते हो ना, कुछ छुट्टी है और कुछ काम नहीं है, अब घुस गए, मैं दो घंटे बाद बाहर निकला, मैं एक डेढ़ घंटे से रील देखता. तो ये चलो ठीक है, इंस्टाग्राम के लिए इट्स अ गुड थिंग, इट्स अ वेरी गुड थिंग, और जो भी इससे अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर पा रहे हैं उनके लिए इट्स अ गुड थिंग, और जो नहीं कर पा रहे और बहुत इन्वॉल्व हो रहे हैं उनके लिए अच्छी चीज़ नहीं है. तो ये मुझे लगता है थोड़ा ख़राब है. सोशल मीडिया की सबसे ख़राब बात यह है कि जब आप इंस्टाग्राम खोलते हो नेशन वांट्स टू नो, बोलो ये सस्पेंस छूट गया. ये बड़ी चीज है, वो थोड़ा पता नहीं, एवरीबॉडी थिंक्स इन टुडेस डेट कि सोशल मीडिया से वी कैन इंप्रूव आवर लाइव्स, राइट? एंड दैट्स राइट, दैट्स एक्चुअली राइट, बट नॉट इन द वे लॉट ऑफ पीपल आर गोइंग विद लाइफ. लाइक कि आपको उठ के फैमिली का भी ध्यान देना है, अपना अपने मेंटल पीस का ध्यान रखना है, हेल्थ का ध्यान रखना है. यू हैव टू स्टे अवेयर ऑफ लॉट ऑफ थिंग्स, यू हैव टू ट्राई एटलीस्ट, राइट? पॉसिबल नहीं है, मेरे लिए पॉसिबल नहीं, बट यू कैन ट्राई. पर सब लोग जो मैं देखता हूँ रील्स बनाते हैं, लाइक फोटो खींचते हैं, ये खींचते हैं, वो खींचते हैं, और किसी से अगर पूछो कि वॉट आर यू एक्चुअली डूइंग टू अर्न इन योर लाइफ, दे डोंट हैव एन आंसर. सो दैट्स समथिंग विच वेर आई फील लोग थोड़े लॉस्ट हो जाते हैं. मैं भी लॉस्ट हो चुका था, हुआ हूँ, अभी भी कहीं ना कहीं मुझ में सौ फ्लॉज होंगे. ऐसा नहीं कि मैं बहुत ज्ञान बांट रहा हूँ, बट मुझे ये चीज़ लगती है तो मैंने पॉइंट आउट किया. और जो भी आगे जाके अगर कार्तिक किसी लड़की से शादी होती है, अगर अच्छी होती नहीं होती, प्लीज़ भाभी के रूप में वेलकम कीजिए उसका. खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया. सही है, आउट ऑफ द बॉक्स आंसर. मेरे को कुछ सवाल पूछने थे उससे, तो मेरे को भी इससे कुछ सवाल पूछने चाहिए थे, तो मैं पूछता हूँ. कार्तिक मुझे कहाँ, अभी तू 17 साल है, कितने साल के, 18 साल के? हम ये सेशन यही खत्म करते हैं, हम इस इंटरव्यू को यही खत्म करते हैं, बस पब्लिक को यही जानना था. थैंक यू गाइस. कार्तिक तो कितने साल का मुझे बता. 17 इयर्स. व्हाट डू यू थिंक अबाउट रिलेशनशिप्स इन जनरल? ओके, यू मस्ट बी थिंकिंग समथिंग अबाउट इट, राइट? ओके, knowing each other and understanding each other. Okay, that's all that is. So, is that a wrong thing? No. So, why aren't you in a relationship right now? Just answer us. There is nothing wrong in it. According to लोगों को सुमेत मुद्गलकर के बारे में जानना था. पर ये तुम्हारे चैनल पे आ रहे हैं, तो तुम्हारे बारे में जानना है. I'm sure अगर तुम ये क्लिप कट नहीं करते हो, लोग देखते हैं, तो लोग डेफिनेटली ये सवाल उठाएंगे जो मैं उठा रहा हूँ. कार्तिक की अब तक कोई गर्लफ्रेंड क्यों नहीं है? मैं नहीं कह रहा हूँ होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, क्यों नहीं, जैसे मैं पूछूं आपकी क्यों नहीं है, वैसे मेरी भी नहीं है, बस. मेरी क्यों नहीं है, क्योंकि मैं आज के रेट में फ्रस्ट्रेटेड आदमी हूँ यार. तू फ्रस्ट्रेटेड? मेरी इसलिए नहीं है क्योंकि मेरे 12th के एग्जाम्स नहीं हो रहे हैं, मैं भी फ्रस्ट्रेटेड हूँ. तो तू ऐसी गर्लफ्रेंड पटाना जो समझ सके कि इसके एग्जाम्स नहीं है. हम रात दिन एक दूसरे के साथ बैठे रहते हैं. ऐसा नहीं है, ये 10 बजे घर चला जाता है. अच्छा ठीक है, मम्मी बुला रहती है. हाँ तो मम्मी, मतलब मैं घर से निकलता नहीं हूँ कि आपके फोन आना चालू हो जाते. Okay, so that's all guys. Thank you for supporting. Thank you for cooperating, Sumit bhai. क्या बात है. So thank you guys for watching this video. Thanks नहीं चलेगा, एक पेटी हम. आपकी पेटी रिचवाद. Thank you guys. Thank you for watching this video. Do subscribe, like and share.
लव यू ऑल गाइस। सुनो अभी अगर कर ही रहे हो तो मेरे चैनल को भी कर। अरे हां डू सब्सक्राइब टू सुमेध मुद्गल का चैनल। तेरे लैपटॉप है नीचे। नई ब्लॉगिंग भी चालू की है भाई ने। मैंने कोई ब्लॉगिंग नहीं चालू की है, मैंने बस बाइक ब्लॉग डाला था तो ये कैसे ही बना। अरे अभी देखना और आएंगे, पहले से ही बता रहा हूं गाइस बहुत वीडियोस आने वाले हैं। मेरे अकाउंट पे 5 लाख सब्सक्राइबर्स कर दीजिए, मैं ये लैपटॉप फोड़ूंगा। क्या मजाक कर रहा हूँ, कुछ नहीं करूंगा, फोड़ूंगा नहीं बस गिरा दूंगा, फिर मेरी लाइफ ही खत्म। तो प्ले स्टेशन ला दूंगा।